नमस्कार दोस्तों, आपको ले चलते हुए फतेहाबाद ट्रैक्टर मंडी में। ये यहाँ पर रविवार को लगती है वो मंडी है। पुराने और नए नए ट्रैक्टर सेलिंग होते हैं। आपको लेना चाहते हैं रविवार को लगती है मंडी, वहाँ आप ले सकते हैं। ये एस्कॉर्ट है 335 है भाई, 90 मॉडल है, 90,000 रुपये कीमत मांग रखी है इस ट्रैक्टर की। सोनालिका DI 35 है भाई, वो इंटरनेशनल 2012 मॉडल है। 3 लाख कीमत है भाई पूरी ट्रैक्टर की। जॉन डियर 5310 है भैया, 2015 मॉडल, 5,80,000 रुपये कीमत है। पिछला वाला टायर बिल्कुल नहीं है, अगले वाले टायर भी बिल्कुल नहीं है, नहीं चल रही है साधन है भाई। कंडीशन आप देख लें। ये DI 745 सोनालिका इंटरनेशनल 2014 मॉडल, 3,65,000 रुपये कीमत है। कंडीशन आप देख लें ट्रैक्टर की वीडियो में कैसी है। एस्कॉर्ट है 435 है भाई, 2001 मॉडल, 1,65,000 रुपये कीमत है। कंडीशन आप देख लें ट्रैक्टर कैसी वीडियो में। एस्कॉर्ट है 430 है, 99 मॉडल, 1,55,000 रुपये कीमत है। न्यूलैंड है 3600, 2008 मॉडल है, 2,50,000 रुपये कीमत है। आइसर गुड अर्थ है 85 मॉडल है, 65,000 रुपये कीमत है। स्वराज 735 FE है। कीमत नहीं लिख रही है इस ट्रैक्टर की। DI 550 है, एस 13 मॉडल, 3,55,000 रुपये कीमत। आइसर 241 कीमत इसकी भी नहीं लिख रही है, सॉरी दोस्तों। ये भाई स्वराज 744 FE है, 4 लाख की कीमत है, 14 मॉडल है, बम्पर है साथ में। कंडीशन आप देख लेना वीडियो में कैसी है ट्रैक्टर की। ये फार्म ट्रैक 45 है भाई, 2006 मॉडल है, 2,40,000 रुपये कीमत है भाई। फार्म ट्रैक चैंपियन भाई, 2009 मॉडल है, 2,60,000 रुपये कीमत मांग रखी है ट्रैक्टर की। फार्म ट्रैक चैंपियन महिंद्रा 275 DI 2007 मॉडल है, 2,40,000 रुपये कीमत है भाई। सोनालिका DI 750 ट्रिपल I ट्रैक्टर है, 2006 मॉडल है, 2,95,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। फार्म ट्रैक 45 2010 मॉडल है, 3,20,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। सोनालिका DI 35 है वो। देख रहे हो ट्रैक्टर को, 2015 मॉडल है, 3,60,000 रुपये कीमत है भाई। सोनालिका DI 35। ये पावर ट्रैक 432 DS प्लस है, 2016 मॉडल है, 3,65,000 रुपये कीमत है। महिंद्रा 255 DI पावर प्लस 2016 मॉडल है, 2,65,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। कंडीशन आप देख रहे हैं बिल्कुल नया ट्रैक्टर है, नई छतरी है, नए टायर है। पिछले वाले अगले वाले टायर की बात करें तो बिल्कुल जा रहे, अगले वाले टायर तो सोनालिका DI 35 है, वैसे इंटरनेशनल सिकंदर 2018 मॉडल, 4,45,000 रुपये कीमत है। सोनालिका इंटरनेशनल DI 750 2017 मॉडल है, 5,75,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। DI 750 सोनालिका 5 लाख कीमत है, 2016 मॉडल है। पिछले वाला टायर ये 70% है, अगले वाले भी टायर 70% है। ये भाई फार्म ट्रैक 60 है, 55,000 की कीमत, 2016 मॉडल है। ये फतेहाबाद ट्रैक्टर मंडी है, यहाँ रविवार को आपको लगती है। यहाँ पर नए से नए पुराने सभी प्रकार के ट्रैक्टर मिल जाएंगे। आप लेना चाहते हैं यहाँ पर आकर ले सकते हैं।